वजीर अज़म शहबाज़ शरीफ ने कहा है कि महसूलत वसूली और फ़राइज की अदायगी में एफ़ बी आर आवाम से इज्जत व तक्रीम से पेश आए वजी अज़म की ज़ैर सदारत एफ़ बी आर की डजिशन और दीगर असलाहत पर हफ़्तावार जायजा अजलास मनक़द हुआ जिसमें शहबाज़ शरीफ ने पच्चीस दो हज़ार चौबीस में वफाकी टैक्स महसूल में इजाफे पर वज़ारत ख़जाना और एफ बी आर को सराहा वज़ी अज़म ने कहा कि नए माली साल में महसूलत वसूली और माशी अहदाफ़ केसूल में यही मुस्तैदी जारी रखें इसमें किसी कस्म की अदारा जाती सस्ती को बर्दाश्त नहीं किया जा जाएगा उन्होंने कहा कि महसूलत वसूली और माशी अहदाफ़ हासिल करने के लिए तमाम इदारे जाम्फशानी से काम करें रोशन माशी मुस्तबिल के लिए माशी अहदाफ़ केसूल में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी वज़ी अज़म ने कहा कि महसूलत की वसूली और माशी अहदाफ़ के तमाम मराहल की जतीी तौर पर निगरानी कर रहा हूँ महसूलत वसूली और फ़राइज की अदायगी में एफ बी आर आवाम से इज्जत व तकरीम से पेश आए शहबाज़ शरीफ ने कहा कि मुल्की मीशत की तरक्की के लिए तमाम सरकारी इदारे एफ़ बी आर के साथ मुकम्मल ताउन करें पैदावार को टैक्स नेट में लाने के लिए ट्रेक एंड ट्रेस सिस्टम पैदावारी और तरसीली मराहल में रखा जाए टैक्स ना और सनतों का पैदावारमल डिजिटाइज करके टैक्स नेट में लाया जाए वज़ी अज़म ने रिटेल सेक्टर में एफ़ बी आर प्वाइंट अफसिल सिस्टम का दायरा कार मज़ीद वसी करने की हिदायत की और आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी पर अजलास के शर्क को मुबारकबाद दी इजलास में वजी अज़म को एफ़ बी आर में असलाहा से मुतल इकदाम की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग भी दी गई वजी अज़म ने कहा कि कारोबारी बरदरी और टैक्स दहंदगान को सहूलियात देने के लिए एफ बी आर दरवाज़े खिले रखे